नमस्कार साथियों, आइए मिलते हैं एक नए रिजल्ट के साथ, सुनते हैं उन्हीं की जुबानी। जी, आपको क्या क्या प्रॉब्लम थी? क्या क्या प्रॉब्लम थी आपको? क्या क्या परेशानी थी आपको? परेशानी जुकाम, खांसी, कफ वगैरह ये सब ही। अच्छा, आपने इलाज कहाँ कहाँ कराया? इलाज तो क्यों जगह कराया। और ये परेशानी आपको कब से थी? ये है दो ढाई साल 2-2.5 साल। अभी आप क्या ले रहे हो? दवा। कौन सी वाली? एक एक ही उठा लो बस। बस अच्छा, थोड़ा घुमाएंगे आप इसको? ठीक है, ये ले रहे हो और आप 2-3 चीज़ें और ले रहे हो, उधर रखी है ना। इनसे आपको कितना आराम है 1 महीने में? रुपया में 54 बार। रुपये में 54 बार आपको आराम है। यानी आज आपको 29 दिन हो गए हैं खाते हुए। हाँ जी, चलिए बहुत बढ़िया।